अंदर बताने वाला हूँ टॉप 5 रिंगटोन्स के बारे में। तो टॉप 5 रिंगटोन्स कैसे सेट करें वो मैं आप लोगों को बता दूंगा इस वीडियो के अंदर फुल डिटेल्स के साथ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को ओपन करना पड़ेगा प्ले स्टोर। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या सर्च करना है, यहाँ पे सर्च करना है एटीट्यूड रिंगटोन्स। तो यहाँ पे एटीट्यूड रिंगटोन्स सर्च करते हैं तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन खुल के आ जाएगा। तो हमको इसे इंस्टॉल कर लेना है, जो कि मेरा इंस्टॉल है ऑलरेडी। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे ओपन होने तक का हम लोग वेट करते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा बहुत सारे रिंगटोन। आपने तो देख ही लिया कि कैसे कैसे रिंगटोन्स है यहाँ पे। तो और मैं सारे रिंगटोन्स को ओपन करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे कैसे कैसे रिंगटोन्स हैं। इस रिंगटोन्स को कैसे सेट करें वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के भी बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा 3 डॉट का ऑप्शन। तो इस डॉट को हम लोग को यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे खुल जाएगा पेज। तो फिर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा सेट एज नोटिफिकेशन, फर्स्ट नंबर पे सेट एज नोटिफिकेशन। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या होगा कि आप लोगों का मोबाइल पे नोटिफिकेशन आता रहेगा। तो उस नोटिफिकेशन में आप लोगों को ये वाला रिंगटोन सेट हो जाएगा। तो और सेकेंड नंबर में दिया है यहाँ पे असिस्टेंट टू कॉन्टैक्ट्स। तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे आप लोग क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे फोन आपके कॉन्टैक्ट्स ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पे किसी के भी कॉन्टैक्ट्स में जिसकी कोई फ़ोन करता है तो उसके ही कॉन्टैक्ट्स में हम लोग लगा सकते हैं ये रिंगटोन। तो यहाँ पे इसका भी ऑप्शन दिया है। तो इस ऐप को हम लोग क्या ही बात बोले इस ऐप को हम लोग। और फिर यहाँ पे एक और दिखाई दे रहा होगा सेट एज रिंगटोन। तो आप लोग यहाँ पे आप लोगों को कोई भी यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो जैसे कि मैं KGF 2 को मैं यहाँ पे क्लिक कर चुका हूँ और यहाँ पे इस तरह करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पे सेट एज रिंगटोन। तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका रिंगटोन सेट हो जाएगा।